लो जी, टायर अपना हो गया ब्लास्ट। तो पुलिस वालों ने मदद की यहाँ पे पहुँचने में। लो जी दोस्तों, अपनी अनलोडिंग प्लेस की लोकेशन देख लो। हंगरी में देखो, ऐसे भी रोड आ जाते हैं कभी कभी। मेरे को देख के लग नहीं रहा आगे कुछ होगा, पर पता नहीं, नेविगेशन इधर दिखा रहा है। आगे जाके देखता हूँ क्या बनता है। ऐसा लग रहा है वो वाला होगा शायद, इस साइड में, लेफ्ट साइड में देख रहे हैं आप, वो होगा शायद, यही लग रहा है। इतना अजीब सा लगता है ऐसे। फार्म जैसा है कुछ, जैसे फार्म होता है ना। लो जी, अनलोडिंग अभी करवाते हैं। तो ऐसे बड़े बड़े, पता नहीं क्या है इसके अंदर, शायद वो पट्टी जैसा है, वाल पट्टी जैसा। और कुछ डबल है, कुछ सिंगल है। ये जो डबल है ना, तो ये वाला टायर था जो ख़राब हुआ था। मुझे लगता है ये, देखिए ये जो वज़न है ना, इन दोनों का एक ही जगह पे है, तो शायद इसकी वजह से भी टायर गर्म हो गया था। तो बाकी पीछे वाले पे भी है, लेकिन वो टायर थोड़ा नया है, वो थोड़ा ठीक लग रहा था। चलो खोलते हैं, अभी अनलोड करवाते हैं। लो जी, अनलोडिंग हो गई शुरू। छोटी सी फोर्कलिफ्ट है, लेकिन अच्छा काम कर रहा है ये। जो नहीं दिखती है वो तो जवाब दे गई, वो तो बिल्कुल काम नहीं कर रही। और जो खटारा पड़ी है, पुरानी खटारा, उससे काम चल रहा है अभी। तो कभी कभी ऐसा भी होता है। देखो, पता नहीं कहाँ से उठा के लाया है ये इतनी पुरानी। फाइनली सर्विस अपनी आ चुकी है, तो देखते हैं अभी कितनी देर लगाते हैं। अभी ये देखिए भाई, जैक का जुगाड़, प्रेशर जैक। प्रेशर के साथ जैक चलेगा तो एकदम उठा देगा उसको। देखिए कितना अच्छा बढ़िया जुगाड़ है। प्रेशर डाला है सिर्फ। ये है जी सर्विस। पूरा का पूरा सिस्टम रखा है अंदर। और जैक का बहुत अच्छा लगा मेरे को, प्रेशर वाला, कितने एकदम से ऊपर उठा रहा है उसको। देखो, कुछ भी नहीं किया उसने, खाली उसको बटन दबाया है, बटन दबा के रखा है और प्रेशर से ऊपर उठ रहा है पूरा। क्या सिस्टम है इनका। ज़रा इसकी हालत तो देखिए, कुछ भी नहीं बचा इसके अंदर, खाली तारें नज़र आ रही हैं। ये अपना टायर, ब्रांड न्यू टायर, ये खाली रिम चेंज कर देना है और दूसरे वाला जो है उठा के ले जाना है उसने। देखिए कितना साइज बड़ा है टायर का।
देखिए कितना चौड़ा है टायर, और इतना आसान नहीं है इसको हिलाना, बहुत हैवी है। तो 2 मिनट में टायर खुल जाएगा अभी। जो तारें निकली हैं उसके कारण डर लगता है उसको निकालने में, तारें लगने का डर है। देखिए इतना मुश्किल इसको टायर को लेके जाना। लो जी, टायर लग गया, बस 5 मिनट में टायर बदला गया। टायर को कर दिया, उसको जैक को कर दिया डाउन, और अभी नट की बारी है। नटों को एकदम से टाइट करेगा। 5 मिनट का काम है सिर्फ। टायर और रिम दोनों रख दिए गए हैं, ये जा रहे हैं अपने घर वापस। देखिए भाई कितनी सर्विस फास्ट है, जस्ट 10 मिनट का काम है। प्रेशर से जैक को उठाया पहले, और प्रेशर से नट जो खोल दिए बोल्ट, और ये रख के सीधा अपने आप ही ऊपर उठा देगा इसको। देखिए एक ही बंदा है और कितनी फास्ट सर्विस है, लेकिन इक्विपमेंट है सारे, इसकी वजह से ये हो रहा है। तो रिम समेत ये इसको बदल दिया। देखिए लो जी, बर्फ़ पूरी आ चुकी है रोड पे, और ये देखिए बर्फ़ का सीन। अभी ऐसे ही चलेगा 2 महीने, लगातार ऐसे ही चलना है अभी। Prepare to keep left after 3 kilometers.